दुबई में भारी बारिश के बाद एक अनहोनी आफत ने दस्तक दी है। 2024 का मंजरनामा कुछ और ही बयान कर रहा है। शहर की रौनकें गायब, सड़कें पानी में डूबी हुई और लोगों के चेहरे खौफजदा। क्या दुबई इस आजमाइश से नबर्द आजमा हो सकेगा? हुकूमत की जानिब से फौरी इमदादी कार्रवाइयाँ जारी हैं, मगर बारिश का सिलसिला थमने का नाम नहीं ले रहा। बिजली की सप्लाई मुनक़ते, पानी और ग़िज़ा की क़िल्लत का सामना। दुबई की रोशनियाँ कब बहाल होंगी? आलमी बरादरी की नज़रें दुबई पर जमी हुई हैं। क्या बैन अल-अक़वामी मदद की जानिब से उम्मीद की किरण नज़र आएगी? दुबई के बासियों की बहादुरी और मुकावमत की दास्तानें जन्म ले रही हैं। हर शख्स एक मिसाल बन चुका है। दुबई का मुस्तक़बिल क्या होगा? क्या ये आजमाइश हमें मुत्तहिद कर पाएगी? ताज़ा तरीन अपडेट्स के लिए बने रहें।